सोनू जी, आज हम आपके लिए लेकर आए प्यार भरी शायरी। तो चलिए सोनू जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। सोनू जी, जब खामोश आंखों से बात होती है तो ऐसे ही प्यार की शुरुआत होती है। सोनू जी, जब खामोश आंखों से बात होती है तो ऐसे ही प्यार की शुरुआत होती है। सोनू जी, आप किसी के ख्यालों में खोए रहते हैं। सोनू जी, आप किसी के ख्यालों में खोए रहते हैं। आपको नहीं पता होता है कि कब दिन और कब रात होती है।